क्या आपको पता है, एक ही बिजली के झटके में इतनी ऊर्जा होती है कि उससे 100 शून्य ब्रेड स्लाइस टोस्ट किए जा सकते हैं। बिजली की एक चमक में लगभग 1 बिलियन वोल्ट और 30 शून्य एम्पीयर करंट होता है, जो सूरज की सतह से भी ज्यादा गर्म होता है। और हर सेकंड दुनिया में कहीं न कहीं 100 से ज्यादा बिजली गिरती हैं। सोचो, एक ऐसी कुदरती बिजली जो हमारे गैजेट्स को सालों तक चला सके, लेकिन एक पल में पूरा शहर भी अंधेरों में धकेल दे।